तो नमस्कार दोस्तों, हमारे रूमदा 03 टेक चैनल पे आपका फिर से एक बार स्वागत है। तो देखिए, मुझे लेडीज़ अंगूठी का ऑर्डर आया था। तो ये 5 ऑर्डर है मेरे को। उसका मैंने 3D और जॉब बना के रेडी रखा है, और उसका निकालते समय आपके लिए मैंने वो वीडियो नहीं निकाला, इसलिए आपको 3D के साथ साथ वो जॉब भी दिखाने वाला हूँ आज। तो देखिए, मेरे पास वो 5 है, 5 का जॉब आपको दिखाऊँगा। तो ओपन करते हैं। डी के नाम है उसका, और ये 1 2, ये थोड़ा बड़ा करता हूँ। ये 1 है, ये 2 है, ये 2 3 नंबर, ये 4 नंबर है, 5 नंबर। और 5 नंबर वो मेरा पेन ड्राइव में है, इसलिए वो दिखा नहीं सकता। तो फिलहाल 4 ही दिखाता हूँ। ये 1 नंबर का है। ये ऐसा ऊपर मैंने फूल के पत्ती जैसा डाला है। तो ये सिंपल सा डिज़ाइन है। तो देखो आपको कैसा लगता है। तो एक हो गया। ये 2 नंबर, इसके ऊपर भी वैसा ही किया है, खाली डिज़ाइन अलग है। तो बोला कि ऊपर सेम टू सेम रखना, खाली 1-2 में बदल के दे देना, इसलिए मैंने एक ही में बदला है। तो ये कैसा है, इसमें भी सेम ही है, खाली वो अंदर का सेम है, बाकी वो सब अलग अलग है। ये इसकी हाइट है ना, वो 3.5 mm तक जाती है ये लेडीज अंगूठी की। तो देखिए, ये जूम करता हूँ, आपको कैसा लगा फिनिशिंग में। देखिए, ये लास्ट का 4 है, 4 नंबर, ये ऐसा है। ये अंदर वाला इसका थोड़ा अलग डाला है मैंने। ये पंखुड़िया है, फूल है, अंदर वाला ही गोली है। देखिए, खूबसूरत लग रहा है। तो आपको इसमें से 1 2 3 4 में से कौन सा अच्छा लगा वो मुझे कमेंट करके बता देना। ये देखिए, ये मेरे हाथ में जॉब है, ये पूरा कंप्लीट हो गया है। तो भी थोड़ा, हाँ, ये देखिए 1 नंबर है, ये अभी ओपन किया है वो। ये 1 नंबर ऐसा खूबसूरत दिखा रहा है कि इसकी हाइट ऐसी दिखती है। ये ऊपर से, ये दूसरा, ये भी अच्छा है, ग्राहक को बहुत पसंद आ जाएगा। अब ये तो इससे भी बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए, ऐसा हाइट दिखता है। ये बहुत खूबसूरत है, सबसे बेस्ट है ये थोड़ा हमने नया निकाला है, सैंपल अलग दिया था। ये थोड़ा सबसे अच्छा इतना नहीं है, पर ग्राहक का मांग है तो उसी तरह बनाना पड़ता है। तो दोस्तों, ये 5 में से डिज़ाइन आपको कौन सा अच्छा लगा वो मुझे कमेंट करके बता देना। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब ज़रूर करो। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।